क्या रेट रहा है आधा माल निकल गया माल दिखा देना आधे में माल देख लो एक बार इससे बारीक चाहिए मोटा चाहिए निकलेंगे माल तो देख लो पहले देख लो आप डी है इतना ही बारीक चाहिए इतना ही बारीक चाहिए ठीक है तो ठीक है ना माल डी है ऊपर से निकालो शर्मा जी थोड़ा निकालेगा ना निकाले